जो है आज का मेरा टारगेट मैंने कल रात को ही लिख के रखा था। सो मुझे फुल ऑर्गेनिक का रिवीजन करना है, बायो का 2 चैप्टर एनसीईआरटी पर से पढ़ना है, लेक्चर्स करने हैं और फिजिक्स के 2 चैप्टर्स करने हैं। पता नहीं कितना कर पाऊंगी, लिख तो लिया है। और ये सब जो है शॉर्ट टेस्ट आने वाला है, उसका सिलेबस है, तो देखते हैं आज और कल मिला के मैं कितना कर पाती हूँ। सो आज ही लगभग मुझे करना है ये सब। एक फनी स्टोरी सुनाऊँ मैं, ये इतना सारा क्वेश्चन मुझे आधा घंटा लगा करने में। तो अभी 7 बज रहे हैं और मुझे करना था कैमरे का एंगल चेंज, पर मैंने रिकॉर्डिंग स्टार्ट ही नहीं की। तो अभी बज रहे 8 और मेरा फर्स्ट एडिशन कंप्लीट हो गया है। मुझे अभी दूसरा एडिशन स्टार्ट करना है, बट उससे पहले मुझे करनी है ब्रेकफास्ट। चलिए चलते हैं, बनाते हैं चाय। Even if we read NCERT, we still tend to forget around 80% of it just in couple of days. And retaining the learned concept till the exam day is a challenge. And we all know how important NCERT is. So I am using an app called Mnemonit, and I also recommend you guys to use this app because this app has 30,000 plus questions taken from each and every line of NCERT. So the diagram, chapter summary, everything is included. For chemistry, in addition to the chapter-wise MCQs, Mnemonit has interactive formula section specially made for physical chemistry and organic name reaction. In this section, every formula reactions is taken and framed as question in 3 formats. First, you will see it as a flashcard to help you read and memorize it. Then you have to match the element with the right expansions. This helps you to understand the meaning, and then you have to figure the right equation from a group of jumbled words. The jumbled word questions and drag and drop questions, match type question will make the MCQ practice interesting and highly interactive. Also same for physics, it has lectures on important topics to understand the concept. A simple concept building section is built where the questions are framed from each and every second of the video. A formula section to learn all the physics formulas. Formula revision section where you can solve questions. A PIQ section where you can find 30 plus years of PIQs for practice. It also has the repeat technology, so you can study a question, it will ring notification for you to practice the same question. It has assertion reason types questions, you can practice that. Also, if you are preparing in Hindi, you can practice in Hindi language also. It also have a new feature of notes, podcast, crosswords and memes where you can see the short notes or you can listen the podcast. And it test series is 100% based on NCERT. You can solve the subject wise or the full length test series for ₹1,999. And if you use my code MYDAYS300, you will get a 300 rupees off. So I will provide the link in the description. Make sure to check it out. So अभी टाइम है 10 एंड मुझे अभी नहाने जाना है और मुझे आज लाइव क्लास अटेंड करना है बायो का। सो मिलते हैं उसके बाद। और मेरे फोन का भी चार्ज खत्म है, तो इसको भी थोड़ा सा दाना पानी देते हैं, मतलब चार्ज में लगाते हैं। सो टाइम है अभी 11:30 एंड मैं शायद लेट हूँ क्लास के लिए, ज्यादा लेट नहीं हूँ।
1:30 एंड मेरा क्लास भी ख़त्म हो गया। मुझे अभी जल्दी जल्दी अपना लंच कंप्लीट करना है, बिकॉज मुझे फिर से लाइव क्लास अटेंड करना है केमिस्ट्री का। मेरा क्लास है 2 बजे से और मैं 2 मिनट पहले ही आ गई, देख सकती हूँ। मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि मैं कितना ज़्यादा खुश हो रही हूँ ये देख के कि मैं जल्दी आ गई। सीरियसली मुझे लगा था कि मैं लेट हो जाऊंगी। मेरा क्लास ख़त्म हो गया है और मैंने चैप्टर का ज़्यादा नोट्स नहीं बनाया है, बिकॉज मेरे पास पहले से इस चैप्टर का नोट्स था और सर ने जो लिखवाया है वही था मेरे पास। सो, अभी बच रहे हैं 4 और मुझे करनी है थोड़ी सी अपनी कमर सीधी। आई एम गोना टेक अ नैप। सो मिलते हैं। सो अभी टाइम है 5:11। ये कंप्लीट हो गया है। बायो का भी एनसीईआरटी में रीड कर लिया था, लेक्चर्स मैंने कंप्लीट कर लिया है, सिर्फ फिजिक्स का बाकी है लेक्चर और फिजिक्स का ये 2 चैप्टर बाकी है। तो इन पहले लेक्चर करते हैं फिर ये दोनों रिवाइज करेंगे। अभी टाइम हो रहा है 6:43। अभी बचे हैं 8 और मुझे अभी फिजिक्स के न्यूमेरिकल्स करने हैं, तो मैं पहले अपना नोट्स रिवाइज करूंगी फिर मैं क्वेश्चन प्रैक्टिस करूंगी। चैप्टर कंप्लीट है जी, मैंने ये वाला चैप्टर नहीं किया और केमिस्ट्री में मैं पूरा नहीं कर पाई, सिर्फ रिएक्शंस वाला पार्ट ही मैं कर पाई हूँ। और अभी टाइम हो रहा है 11:35 और आज का दिन भी ख़त्म ही हो गया है। यू लाइक दिस वीडियो, दैट्स ऑल फॉर टुडे। टिल देन बाय बाय एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।